तो स्वागत है सभी भाइयों का अपनी एक और नई वीडियो में। जो दोनों ट्रैक्टर के टायर चेंज कर दिए, जो कि ये यहाँ से मतलब अपन ने जो 14 9 28 टायर के थे जो पावरटेक में डाल दिए, उसके उसी में डाल दिए। और इसके जो 12 6 28 के थे वो इसी में डाल दिए अपने स्कार्ट में। और ये टांग वगैरह खोल ली, अपने जैक वगैरह लगाने में प्रॉब्लम आ रही थी, उसकी वजह से अपन ने खोल ली और ये लगा देंगे। अभी अपन जा रहे हैं अपने खेत में, क्योंकि थोड़ा सा वर्क करना है, जो कि अपन ट्राली वगैरह ले जाएंगे, जो कि आज इस ट्रैक्टर को ले जाएंगे अपन। चारे वगैरह लानी उधर से। ये वाले टायर पहले इस कार में डाले हुए थे, आपने पिछली वीडियो में देखा होगा। तो देखते हैं आज ये स्टार्ट होता है कि नहीं होता है। तो जल्दी से अपन ट्राली अटैच कर लेते हैं इस पर। जिसके बाद ले चलते हैं इसको अपने खेत। जल्दी से अटैच कर लेते हैं अपन। आगे ले आगे ले आगे ले आगे आगे लेने खुद बना दे खुद बन। अरे आगे आंदे अमर यहाँ दे यहाँ हाँ यार आवाज़। अब चलते हैं अपने खेत का। अभी इतना था भैया अपना बहुत धीरे। ये आ गया अपना खेत का रास्ता, जो कि जल्दी से इसको गेट को खोलते हैं अपन। वापस इस गेट को बंद कर देते अपन। ये कर दिया बंद गेट अपन ने। चलते अपने उस खेत में जो पे अपने पहले मक्की बो रखी थी, उस खेत में, जो कि आज अपन उसको सारी काट के लाएंगे अपन। डामर रोड નું નામ રાખતા આપણે डामर रोड। ये आ गए अपने खेत पर। इस वाले खेत में आती मतलब मोस्टली हमने 2 से 3
सारी बची हुई है, जो कि इतनी सी इधर है और इतनी सारी उधर है। ये पूरा अपने को काटना है, जो कि ये खेत फ्री करना है, जिसके बाद इसमें कल्टीवेटर करना है अपने को। तो जल्दी से इसको काट लेते हैं अपन और ट्राली में डाल लेते हैं। और इधर मोस्टली हमने जो आधे से बहुत कम बची हुई है, और जितनी हम तो ले गए हैं, हमने पिछली वीडियो में देखा होगा, बहुत सारी हम ले गए हैं, क्योंकि भैंस वगैरह को खिलाने के लिए। यहाँ पे इस खेत में बोई है, और आगे हमने रोड के पास हमारा खेत है, वहीं पे बो रखी है अपन ने। तो यहाँ पे अपने को सारा ख़त्म करना है, जिसके बाद कल्टीवेटर करना है अपने को। तो जल्दी से ट्राली में डाल लेते हैं अपन, फिर ले चलते हैं इसको घर। बंद तो करना पड़ेगा, बदल भी जाना। अब ट्रैक्टर लेकर अपन जा रहे हैं घर।